दोस्तों वैग 12 लोकोमोटिव भारतीय रेलवे की सबसे पावरफुल लोकोमोटिव है जिस पर पूरे रेलवे को नाज थी। लेकिन इस उम्मीद पर पानी तब फिर गया जब इसे झारखंड के पठारी क्षेत्रों में लाया गया, जहां वैग 12 लोकोमोटिव पहाड़ पर चढ़ते समय लड़खड़ाकर हाँफने लगा। तो चलिए जानते हैं कि आखिर वैग 12 लोकोमोटिव पहाड़ी क्षेत्रों में क्यों फेल हो जा रहा है। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है, वैग 12 लोकोमोटिव का ट्रायल बारी बारी से सारे जोन में किया जा रहा है। अभी 1 महीना पहले इसे झारखंड के पठारी क्षेत्र चांडिल टाटा सेक्शन पर चलाया गया, जहां यह लोकोमोटिव चढ़ाई चढ़ने में हाँफने लगा। तब ट्रेन को रोककर 1 घंटे बाद बैंकर लोकोमोटिव को लाकर चढ़ाई पार करवाया गया। दोस्तों रेलवे इस आधुनिक इंजन को ट्रैक्स पर इसलिए उतारा कि इससे खर्च कम होगी और बिना बैंकर के ही यह चढ़ाई पार कर जाएगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। इसीलिए यहाँ पर रेलवे को इस लोकोमोटिव से करोड़ों रुपए का नुकसान हो रहा है और परेशानी अलग से बढ़ रही है, क्योंकि यहाँ पर बार बार बैंकर लोकोमोटिव को लाया जा रहा है, जिससे खर्चा ज्यादा आ रहा है और समय की बर्बादी हो रही है। दोस्तों अब हम यह समझते हैं कि आखिर वैग 12 लोकोमोटिव इतना पावरफुल होने के बाद यहाँ फेल क्यों हो रहा है। तो दोस्तों इस रूट पर पहले वैग 9 लोकोमोटिव का यूज किया जाता था, जिसे कि मल्टीपल यूनिट करके काम में लाया जा रहा था। एक वैग 9 लोकोमोटिव 6000 हॉर्स पावर का होता है। इस तरह से 2 वैग 9 लोकोमोटिव 12000 हॉर्स पावर के हो जाएंगे, जबकि वैग 12 लोकोमोटिव का भी पावर 12000 हॉर्स पावर का ही होता है। पर दोनों में फर्क यह है कि वैग 12 को अधिक रफ्तार देने के लिए इसके बोगी को बोबो प्लस बोबो व्हील अरेंजमेंट दिया गया। इसका मतलब यह है कि इसमें 2 बोगी और टोटल ट्रैक्शन मोटर की संख्या 8 है, जबकि एक वैग 9 के लोकोमोटिव में ट्रैक्शन मोटर की संख्या 6 होती है। इस तरह से अगर इन्हें मल्टीपल कर दिया जाए तो यहाँ पर टोटल ट्रैक्शन मोटर की संख्या 12 हो जाती है, जो कि ज्यादा टॉर्क जनरेट करते हैं अगर इसका कंपेयर वैग 12 से किया जाए। दोस्तों इसीलिए वैग 9 लोकोमोटिव चढ़ाई पर आसानी से चढ़ जाते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज यह है कि वैग 12 का वजन 160 टन का है, जबकि एक वैग 9 का वजन 125 टन। अगर इन्हें 2 वैग 9 को मल्टीपल कर दिया जाए तो टोटल वजन 250 टन का हो जाता है। अतः वेट ज्यादा होने के कारण वैग 9 लोकोमोटिव को चढ़ाई पर चढ़ने में व्हील स्लिप की समस्या नहीं होती है, जबकि वैग 12 का वजन कम होने के कारण इसमें व्हील स्लिप होने लगता है, जिसके कारण यह हाँफने लगता है और लड़खड़ा रहा है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको चीजें समझ में आ गई होंगी कि वैग 12 लोकोमोटिव इतना पावरफुल होने के बाद भी चढ़ाई वाले एरिया में क्यों फेल हो जा रहा है। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा। और चैनल पर नए हैं और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो बस इतना ही, मिलते हैं एक अलग वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।